क्या आपने कभी यूनिवर्स का साउंड सुना है? नहीं तो बने रहिए इस वीडियो में। नासा वालों ने यूनिवर्स के आवाज को 280 क्वाड्रिलियन टाइम्स तक स्केल किया है ताकि ये इंसानों को सुनाई दे सके। आप इस वीडियो को सुनिए और समझिए। इस क्लिप को आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको ओम के आवाज जैसा सुनाई देगा। इस बात का उल्लेख शिव महापुराण में भी है। जब इस ब्रह्मांड में कुछ नहीं था तो सिर्फ ओमकार ही था। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को पता चल सके कि हमारा सनातन धर्म कितना वास्ट है।